सर्दियों के मौसम में ठंड के कारण सर्दी जुकाम लगना काफी आम बात है। ऐसे में गुड़ और अदरक का सेवन हमारे लिए काफी फायदेमंद है। अदरक और गुड़ दोनों ही औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। इनमें मैग्नीशियम, पोटेशियम, फास्फोरस और आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अदरक और गुड़ का सेवन इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है, जिससे सर्दियों के मौसम में होने वाली खांसी जुकाम से लड़ने में सहायता मिलती है। तो चलिए ऐसे गुणकारी अदरक और गुड़ को मिलाते हैं और लड्डू बनाते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 200 ग्राम अदरक और इसे स्टोव पर भून लेंगे या रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करते समय थोड़ी सावधानी बरतें ताकि आपका हाथ ना जले। अदरक को हम दोनों तरफ से अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। आप देख सकते हैं अब ये अदरक रोस्ट हो चुका है, तो हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे। अब एक नाइफ या छीलने की सहायता से इसके छिलके निकालकर साफ कर लेंगे। ये देखिए, अब हमने सारे अदरक के छिलके निकाल लिए हैं। अब हम इसे एक ग्रेटर की सहायता से इसे बारीक घिस लेंगे। ये देखिए, अब मैंने सारे अदरक घिस लिए हैं। अब हम स्टोव पर पैन को मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच घी। घी जैसे ही पिघल जाए हम इसमें ऐड कर देंगे घिसा हुआ अदरक। अब इसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए एक पेस्ट की तरह बना लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह का। अब हम इसमें ऐड कर देंगे घिसा हुआ गुड़। अब फिर से स्टर करते हुए दोनों को साथ में पकाएंगे। इसे हम तब तक पकाना है जब तक कि ये एकदम हलवा जैसा ना बन जाए। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट और सिल्की हलवा जैसा दिख रहा है ना। इसी स्टेज पर हम फ्लेम को कर देंगे टर्न ऑफ। अब इसे रूम टेम्परेचर आने तक वेट करेंगे। अब हम हाथों को तेल या घी से ग्रीस कर लेंगे और इस मिश्रण से लड्डू तैयार कर लेंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। इसकी पौष्टिकता और सुंदरता को बढ़ाने के लिए सफेद तिल से इसका मेकअप कर देंगे और ऐसा करते हुए हम सारे लड्डू बना लेंगे। अब आप कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहे इसका आनंद ले सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।